हेलो जी, वी आर अदर बैक इन व्लॉग। तो कैसे हैं सब, ठीक हो ना। व्लॉग शुरू करने से पहले अगर कोई मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो आपकी तरफ पहुंचती रहे। तो चलते हैं हम अपने व्लॉग की तरफ। A few moments later. तो आज मैं दिखाता हूँ हमारे यहाँ माशाल्लाह बहुत तेज़ बारिश हुई है। तो आज अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या सूरत हाल इधर हमारे यहाँ। ये देखो बारिश आई हुई है, बहुत तेज़ बारिश का पानी चल रहा है आज माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा बारिश आई है। ये देखें बारिश इतनी आई है, कम से कम घंटा पूरा बारिश ने तोड़ने की बारिश चली है। आज घंटा पूरा बारिश ने दूर पाट दी है। तो ये देखो हमारे इधर आज अहमद साहब है, वो भी बारिश में नहा रहे हैं, इंजॉय कर। अहमद आज बारिश क्या कैसी बारिश आई है? बड़ी अच्छी आई है। अच्छा मज़ा आया आज? फिर आप नहाए भी थे, अभी आपको सर्दी लग रही है, काम भी रहे हो। ये देखो ये भी साथ नहा रहा है बारिश में, असद भी। तो आज माशाल्लाह बहुत बारिश आई है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इधर हमारे घर में चीकर कितना। तो ये देखो आज कितना कीचड़ हमारे घरों में पानी खड़ा हुआ है। और इधर देखो अहमद अपना आप पानी निकालने के लिए बहुत तेज़ी के साथ कई चला रहा है और अहमद मेहनत कर, समझ रहे हो आप समझ रहे हो कर रहा है। आज हमारे घर से पानी निकल रहा है पर पानी निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है। बारिश ही इतनी ज़्यादा आई है कि अहमद लोगों का आज घर बूट गया है। तो अभी देखते हैं क्या होता है सूरत हाल। तो माशाल्लाह बारिश बहुत तेज़ आई है। इधर देखो ये देखो आज बारिश का नज़ारा, और ऊपर से बादल देखे कैसे चल रहे हैं। बारिश बहुत तेज़ आ जाई है हमारे यहाँ। और ये देखो आज ढोरों के भैंसों के नीचे क्या सूरत हाल हुई पड़ी है। क्या आ गई है? ठंड लगने लग पड़ी है बच्चों को। अब नहा के बारिश में अब सर्दी लग रही है। क्या बात है अहमद, पानी निकल रहा है आपके घर का या नहीं निकल रहा है? अभी तक नहीं निकल रहा है क्योंकि पानी पीछे ज़्यादा आ रहा है। अच्छा जो उमर ने पौधा लगाया था वो भी नीचे आज गिर गया सारे का सारा, खत्म, बाय बाय। बहुत बारिश तेज़ आई। इधर देखो अहमद का अब्बू भी आज गया हुआ है, उधर से पानी निकालने की कोशिश कर रहा, नहीं निकल रहा। बारिश बहुत ज़्यादा आई है ना, तो अभी कोई सूरत हाल नहीं है इधर हमारे गाँव की। बहुत हालात ख़राब हुए पड़े, अब चलना भी बहुत मुश्किल हो चुका है। क्या हुआ अहमद? कित्थू बंद हो? अच्छा उत्थों बंद करो तो पानी पड़े जाएगा। तो बंद कर दे फिर किनू सोचदा पे जा यार, मैं छेती घर बंद कर दे। आ वेखो जैनी टिड्डा उड़फ गडोया। ये देखो ये आ रहा है, ये भी आज बारिश में नहा रहा है। वाह भाई वाह। चल उत्थे ना चिक्कर हुए, तेरी वीडियो बनानी है यूट्यूब तो पानी होगा वो। हाँ हूँ कच्चा चत गद के खला होया, चल जागा वड़ विच पानी दे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक अल्लाह हाफिज़।